एक घने जंगल में शेर, बंदर, गधा, जिराफ, हाथी और खरगोश जैसे कई जानवरों की गहरी दोस्ती थी। वो रोज मिलकर खेलते, नाचते, कूदते, उछलते और बहुत मस्ती करते थे और सभी के सभी अपनी अपनी कहानियां एक दूसरे को सुनाते थे। एक दिन गांव के कुछ बच्चे जंगल में आकर जानवरों पे पत्थर फेंकने लगे, खरगोशों को परेशान करने लगे, बंदर की पूंछ खींचने लगे, पत्ते तोड़ने लगे और जानवरों को चिढ़ाने लगे। बंदर डर के मारे इधर उधर भाग जाते। गधा अपनी कान झटकता और सोचता, अरे यार, ये बच्चे क्यों आ गए। जिराफ छिपने की कोशिश करता, वो पत्थर के पीछे जाके छुप जाता, अरे मुझे देख तो नहीं रहे। लेकिन जिराफ इतना ऊंचा तो पत्थर के पीछे से उसका मुंह तो दिखाई देगा ना। शेर बहुत गुस्सा होता था, लेकिन उसने कभी बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाया। उसने सोचा, अरे अपने ही गांव के तो बच्चे हैं, अब मैं इन्हें कैसे नुकसान पहुंचाऊं। इस तरह से सारे के सारे जंगली जानवर उन बच्चों से बहुत परेशान हो गए थे, लेकिन वो उनको नुकसान नहीं करते थे। एक दिन क्या हुआ, बच्चे जंगल में खेल रहे थे। उसी वक्त बहुत तेज आंधी आई, तूफान आया, पेड़ हिलने लगे और एक बच्चा जंगल में भटक गया और वो गिर गया। अब बाकी सारे बच्चे तो अपने घर पहुंच गए, लेकिन उस बच्चे को रास्ता नजर नहीं आ रहा था। अब जानवरों को वो दिखाई दिया। जानवरों ने मिलके उसे बचाने के बारे में सोचा। हाथी उसके पास गया और उसे धीरे से उठाकर अपनी पीठ पे रखा। जिराफ उसको रास्ता दिखाता रहा और शेर, क्योंकि वो राजा था इसलिए वो सबसे आगे चलता रहा। अब बाकी छोटे मोटे जंगली जानवर भी उस हाथी के पीछे पीछे चल पड़े। अब वो सारे के सारे जंगली जानवर धीरे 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 गांव के पास पहुंच गए और उन्होंने उस बच्चे को वहां पे अपने माँ बाप के पास भेज दिया। अगले दिन गांव के सभी बच्चे जंगल में आए और जानवरों से माफ़ी मांगी। उन्होंने जानवरों के लिए बहुत सारा खाना ला रखा था, पानी ला रखा था और वो जानवरों को बहुत सारा थैंक्स बोलने वाले थे। और अब वो सारे के सारे बच्चे जंगली जानवरों के साथ दोस्ती करने के लिए कह रहे थे। जानवरों ने सोचा, ठीक है, अगर ये हमसे दोस्ती करना चाहते हैं तो हम भी इनसे दोस्ती कर लेते हैं। और अब जंगली जानवर और सारे के सारे गांव के बच्चे वो सारे फ्रेंड्स बन चुके थे। अब बच्चे घर से खाना लेकर आते थे और जंगल में आके जानवरों के साथ पिकनिक मनाया करते थे। अब वो सारे दोस्त बन गए थे, इसलिए वो एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से खेलते थे और बहुत खुश भी रहते थे।